हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। तो आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो मेरे व्लॉग में इसी तरीके से अपना प्यार बनाए रखें। तो यह काढ़ा जो बनाया है पापा ने, जिसमें डाला है अदरक, लौंग, काली मिर्च, तुलसी के पत्ते और तिल, जिससे मेरी खांसी जल्दी ठीक हो। और अभी मैं तो पी रही हूँ काढ़ा और ये नींद निकाल रही है। नींद निकाल ली इसने आज छुट्टी भी ली थी इसी वजह से कि इसकी सुबह से क्या रात से ही तबीयत ठीक नहीं थी, सुबह से ज़्यादा ख़राब हो गई तभी, क्योंकि इसने पता नहीं क्या क्या खा दिया था ऐसा कुछ, जिसकी वजह से इसकी तबीयत ख़राब हो गई थी। काढ़ा पीने में बिल्कुल अच्छा नहीं होता, बट इसलिए पी रही हूँ खांसी से भी जाए। गुड मॉर्निंग एवरीवन। तो हम उठ चुके हैं और यहाँ मम्मी ब्रेकफास्ट तैयार करने लग गई है। तो मैं दिखाती हूँ आपको मम्मी की तरफ। मम्मी बनाने लग गई है पराठे। मम्मी ठंडा कैसा हो रहा? मुझे मत, ये शॉल भी ओढ़ रखा, स्वेटर भी पहन ली है। अच्छा हो रहा है ना? कोहरा बाहर बहुत हो रहा है, ठंडा होना भी जरूरी है। हाँ, हो रही हूँ रेडी। कितने बजे गए? वही 9:30। ये बन रहे हैं गर्मा गर्म पराठे, फिर हम इनको खाएंगे और दौड़ लगाएंगे। बन रहा है, इधर दूध रखा है उबालने, इधर ही करना है। आज सब्जी में क्या है? सब्जी में आज मैंने मटर बनाई है। सब्जी में है मटर। वाह, ये तो बड़ी स्वादिष्ट लग रही है। मटर बनाई है। तो रात मैंने बड़ेल बनाए थे। ये बड़ेल मेरे हैं, हाँ, है ना? ये मेरे को बड़ेल बहुत पसंद है और पापा की फेवरेट है। तो यहाँ मम्मी गर्मा गर्म नाश्ता तैयार कर रही है और हम अब होते हैं रेडी, क्योंकि नहीं तो हमें जाएगी लेट। तबीयत खराब होने पर गुंजन को घर में दिया जा रहा है मूंग की दाल की खिचड़ी। गुंजन आज जल्दी आ गई ना? मूंग की दाल की खिचड़ी खानी थी, हैं? चल खा। और यहाँ मम्मी ला रही है इसके लिए पानी। ले बेटा ले। तो तुझे पता नहीं उसकी तबीयत खराब हो रही बेचारी की? बेचारी छुट्टी लेके आ रही है वो। हाँ बेचारी, और घर में आके खा रही है मूंग की दाल की खिचड़ी। गुन्नू ले ले, गुन्नू क्या खा लो गाइस, आप भी खा लो, कह रही है वो मूंग की दाल की खिचड़ी। है क्या ये तो बता दे। नहीं बताऊंगा। शर्म आ रही है? तो ये आप पी रही है ORS घोल। अरे गिरा क्यों रही है? अरे इसलिए अपनी केयर करना खुद से सीखिए। हाँ, सबसे बेस्ट ऐसा गुंजन का कहना है। और बेटे बहुत मौज हो रही है, बहुत मौज, बहुत मजे। छोटा भाईजान बहुत मजे। हाँ जी, हाँ जी, के कारण छा खाइए सर, खाइए सर खाना। स्माइल प्लीज। ये हुई ना, इस स्माइल के तो हम दीवाने हैं, दीवाने। खाओ फिर आप रोटी सब्जी। झूठ बोले कौवा काटे, काले कौवे से डरियो, कहो मायके चली जाऊंगी तुम देख, हम तुमको मायके नहीं जाने देंगे, तुम देखते रहियो। मायके चली जाऊंगी तुम देखते रहियो। झूठ बोले पापा के लिए और हैं? ऐसे करते हो आप? रोटी वाला समझ ले? समझ गए। अच्छा हाँ। मम्मी, आज ऑफर है बाय 1 गेट 1 फ्री पिज्ज़ा में, ऑर्डर कर लो। सेहत का ध्यान रख के खा जो हो रही ना। और मेरा जूता दिलाओगे आज? प्रॉमिस किया है। झूठा प्रॉमिस बेटा, फिर होगा झूठ बोले कौवा काटे, काले कौवे से डरियो, आजा मुझे जूता दिलाऊंगी तू देखते रहियो। दिलाओ ना सच्चे। ओके दिलाएंगे। दिला देना, मजाक मत करना। हाँ दिला देंगे।
आपने खाना खा लिया? यस। पुनीत खाना लगाओ पहले। ऐसे लगा हुआ होता है, ऐसे इनका मन लगा हुआ है तबीयत खराब में रील्स देखने। बाय बाय फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में।